साइकिल में डलेगी गोली, एम्बुलेंस में लगेगी चैन और बंदूक में लगेगी सायरन। अरे तूने तो सबको गलत भेज दिया, मैं सही जगह भेज देती हूँ। साइकिल में लगेगी सायरन, बंदूक में लगेगी चैन और एम्बुलेंस में लगेगी गोली। अरे भाभी जी, आपने भी गलत कर दिया। देखो हम बताते हैं, एम्बुलेंस में लगेगी सायरन और साइकिल में लगेगी गोली और बंदूक में लगेगी चैन। अरे तुम लोग पागल हो क्या? मैं अभी सही कर देता हूँ। दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साइकिल में लगेगी चैन, एम्बुलेंस में लगेगी सायरन और बंदूक में डलेगी गोली।